साथियों नमस्कार। निरोगदम पत्रिका के YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको सर्दी, खांसी और जुकाम से छुटकारा पाने के उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों में पहला है तुलसी के काढ़े का। तुलसी काढ़ा बनाने के लिए 11 पत्ती तुलसी, 2 काली मिर्च, 1 चुटकी सौंठ, 1 चुटकी सेंधा नमक लेना है। इसे 2 कप पानी में डालकर उबालना है। जब पानी आधा रह जाए तो उसे उतारकर छान लेना है। इस पानी में से आधा पानी सुबह और आधा पानी शाम को सेवन करना है। इसके पानी को पीने के बाद ठंडा पानी नहीं पीना है। इसके प्रयोग से सर्दी, जुकाम, हरारत, बुखार, अपच, वायु, हाथ पैर का दर्द, गले की खराश, गले में दर्द आदि में राहत प्राप्त होती है। इसी प्रकार मुलेठी का काढ़ा बनाना है। उसे तैयार करने के लिए 5 ग्राम मुलेठी का पिसा हुआ चूर्ण लेकर 2 कप पानी में उबालना है। जब पानी 1 कप रह जाए तो उसे उतारकर छान कर ठंडा कर लें। उसमें से आधा कप पानी सुबह और आधा कप पानी शाम को सेवन करें। इसके प्रयोग करने से खांसी, जमा हुआ कफ निकलता है। कई बार कफ ज्यादा निकलता है तो परेशान ना हो, कफ आने पर उसे थूकते रहें। इसके प्रयोग के बाद भी ठंडा पानी सेवन न करें। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.nirogdam.net पर विजिट कर सकते हैं।